Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening to everyone present on that side. I will again welcome each and everyone on the same platform of the Life Physics. So, here we are again present to continue our class 10 topic that we were dealing was magnetic effect of electric current. And as you all know that we have entered into the part 2 of this chapter. यानी आप इसे बुला सकते हैं कि हम लोग इस चैप्टर के पार्ट 2 में एंटर कर चुके हैं. पार्ट 1 which includes the various information about the magnetic field. Part 1 में हम लोगों ने magnetic field, उसकी properties और उनके बारे में सीखा due to that current carrying conductor. And part 2 means the one lecture जो part 2 पे हो चुका है. In that lecture we discuss about the effect of that magnetic field. Means the magnetic field which is being produced due to the current carrying conductor, अगर उसे किसी दूसरे magnetic field में रखें तो क्या हो सकता है. And we get to know that element will experience a force, and we have done the two topics. Topic number one, the force acting on a charged particle due to the magnetic field when it is moving inside it, and number two, the force acting on a current carrying conductor. Okay, so हम लोगों ने दो topic discuss कर लिए हैं. And as you know that we discussed the lastly the force acting on current carrying conductor. So on the basis of that we have one electrical device. हमारे पास एक ऐसा electrical device है जो इस concept पे काम करेगा that whenever a current carrying conductor is being placed in a uniform magnetic field, it experiences a force. उसे एक force experience होता है. और हम इसे ही यूज करने वाले हैं कुछ आउटपुट लेने के लिए. एंड दैट इलेक्ट्रिकल डिवाइस जो आपको कुछ ऐसा करके देगा, दैट डिवाइस इज कॉल्ड एज इलेक्ट्रिक मोटर. सो दिस इज आर वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इन द सीबीएसई. सो फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ द सीबीएसई बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है. लॉन्ग क्वेश्चंस में आप इसे कैटेगराइज कर सकते हैं. मींस इफ दिस क्वेश्चन कम इनटू द पार्ट ऑफ द सीबीएसई एग्जाम, अगर ये आपके एग्जाम में आता है, इट वुड टेक द हाईएस्ट मार्क्स जो आपके पेपर में बन सकते हैं, एंड दैट इज योर 5 मार्क्स एंड 3 मार्क्स. ओके, इससे कुछ 1-1 मार्क्स के क्वेश्चंस भी बनते हैं, बट ये 5 और 3 marks yani long questions mein carry out karega, and we are going to discuss about that device. Now one thing jiske bare mein main aapse baat karna chahta hu, one procedure jo main aapke dimag mein abhi clear kar dena chahta hu, that whenever either in the 10th class, either in this chapter or in future any chapter or any other class, jab bhi aap kahin par bhi physics padhe, doesn't matter ki aap yahan pe connected rehte, in future that is your choice. But wherever you study about the physics, और जब भी हम physics पढ़ेंगे तो हमें devices को पढ़ना पड़ेगा, जैसे आज हम electric motor को पढ़ रहे हैं. So whenever we study such type of a devices, so to study the devices there is a pattern जो हमेशा आपको याद रखना है अगर आप हमेशा full marks चाहते हैं उन devices में. And that pattern is जब भी कभी भी devices आए, so go with this pattern, means define the device. What is that device? वो device करता क्या है? उसकी definition देना. Then the second thing जो सबसे important required है, that part is working principle. That on what concept, on what principle that device work. Third part is your diagram. Fourth part is your construction. So means third contain that its systematic diagram. And fourth important thing is construction, means वो किस किस पार्ट से बना है, कैसे है, तो वो आपको समझाना है. ओके, एंड द लास्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज वर्किंग. ओके, एंड वन मोर थिंग जो हम उस डिवाइस के बारे में जानना चाहेंगे, इट्स यूजेस. सो दीज आर द 5 एलिमेंट्स जो हमेशा हर डिवाइस में आपको पढ़ने हैं हमेशा. Okay, which part that we have to do in the exam, exam में हमें क्या करना है, that depend upon कि examiner क्या पूछ रहा है. Whether he is asking for that explain with the help of diagram, working को समझाइए, working principle को समझाइए, तो वो depend करता है कि आपसे requirement क्या पूछी गई है. But ये 6 things तो आपको हमेशा पढ़नी ही है जब भी हम किसी भी device को पढ़ेंगे. Okay,
So now we are going to study in this same pattern, and let's start with the first pattern is your definition. तो डेफिनेशन के साथ चलते हैं. सो व्हाट इज इलेक्ट्रिक मोटर, ये मैंने लास्ट लेक्चर में सबसे एंड में भी डिस्कस किया था, दैट इट इज एन इलेक्ट्रिकल डिवाइस विच इज यूज टू convert which energy? Electrical energy. It is going to convert your electrical energy into mechanical energy. So ये वो device है जो आपका electrical energy को mechanical energy में convert करके देगा. Mechanical means mechanics, यानी motion. तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को सम टाइप ऑफ मोशन में कन्वर्ट करके देगा, और जनरली वो मोशन हम सर्कुलर फॉर्म में लेते हैं. तो हमारी मोटर जब भी चलती है तो वो रोटेशन में चलती है, और हम उसे फिर यूज करेंगे इन फ्यूचर. वो हम लास्ट में देखेंगे कि उनके यूजेस कहाँ कहाँ मोटर को यूज होते हैं. आई नो ये चीज तो आप पहले से जानते हैं, वेयर आर द पार्ट्स और वेयर आर द सच कंप्लीट डिवाइसेस जहां पे हमें उस मोटर का जरूरत होता है. तो वी नो अबाउट दैट, एंड दिस इज द स्टार्टिंग मीन, दिस इज द डेफिनेशन. सो यू ऑल नो दैट द डिवाइस विच कन्वर्ट्स द इलेक्ट्रिकल एनर्जी इनटू द मैकेनिकल एनर्जी. नाउ द सेकंड थिंग दैट वी आर गोइंग टू स्टडी इज प्रिंसिपल, और यू कैन ऑल्सो कॉल दिस एज अ वर्किंग प्रिंसिपल. मीन्स किस प्रिंसिपल पे काम करता है, तो कैसे काम करेगा, मीन्स क्या होगा, वो तो हम डिटेल में देखेंगे. बट मेन प्रिंसिपल क्या है इसके पीछे, एंड प्रिंसिपल इज व्हेनेवर अ करंट कैरिंग कंडक्टर, व्हेनेवर अ करंट कैरिंग कंडक्टर इज प्लेस्ड इन uniform external magnetic field, then it will experience a force. So, हमारा वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, जो हमारा लास्ट लेक्चर का सबसे लास्ट वाला टॉपिक था. व्हाट वाज दैट, कि व्हेनेवर अ करंट कैरिंग कंडक्टर, यानी जब भी एक करंट कैरिंग कंडक्टर, यानी कंडक्टर होना चाहिए बट उसके पास करंट होना चाहिए. सो व्हेनेवर द करंट कैरिंग कंडक्टर इज प्लेस्ड इन एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, तो जब भी आप करंट कैरिंग कंडक्टर को, और अगर आप याद करें तो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल याद है, FBI, फोर्स मैग्नेटिक फील्ड करंट. तो B means मैग्नेटिक फील्ड, I means करंट, यानी जब भी करंट कैरी कंडक्टर मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाएगा तो क्या मिलेगा, इट विल एक्सपीरियंस अ फोर्स. उसे क्या मिलने वाला है, इट इज गोइंग टू एक्सपीरियंस अ फोर्स. सो दिस इज द वर्किंग प्रिंसिपल, यानी जो हमारा लास्ट लेक्चर था, जो हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में समझा, वही हमारे आज के लेक्चर की शुरुआत है. ओके, नाउ वी आर गोइंग टू जंप ऑन टू द थर्ड पार्ट, and that third part is diagram. तो चलिए diagram पे बात करना शुरू करते हैं और diagram को discuss करते हैं. The label diagram जहाँ पे हम अपने parts को mention करेंगे. तो चलिए एक बार requirement के हिसाब से देखते हैं. And what are those? That we require an external uniform magnetic field. तो हमें एक external uniform magnetic field चाहिए पहली बात. तो सबसे main requirement तो यही है आपकी. So for that we are going to use two strong permanent magnets. Okay, तो मैं थोड़ा सा रब कर देता हूँ इसे, so that हम लोग diagram के लिए more space को carry out कर सकें. So आप लोगों ने note down तो कर ही होंगे. Now, so first of all, we require two strong magnets. हमें दो magnets का जरूरत है. So that जो हमें क्या provide करवा सकें, so that they can provide us a strong magnetic field. So I have two strong magnets. मेरे पास दो magnet है, one with the north pole, another with the south pole.
ओके वन थिंग जो मैं थोड़ा सा इसके बारे में क्लियर कर दूं कि प्लीज नेवर क्लोज डाउन दिस मैग्नेट, इस मैग्नेट को कभी बंद मत कीजिए, ऐसे मत बनाना कभी, बिकॉज व्हेनेवर वी ड्रॉ दैट इट इंडिकेट्स वन बेसिक आइडिया दैट की मैग्नेट यहाँ पे फिनिश है, और मैग्नेट अगर यहाँ पे फिनिश है तो आप यहाँ पे उसका कौन सा पोल दिखा रहे हो, नॉर्थ पोल, सो वेयर इज द साउथ पोल, तो इसका साउथ पोल कहाँ, फिर वो आपको दिखाना पड़ेगा, और हम यहाँ पे दिखा रहे हैं कि हमारा यहाँ पे नॉर्थ पोल है क्योंकि हमें मैग्नेट वन को मैग्नेट टू के साथ इंटरेक्ट करना है, ओके, सो दैट्स व्हाई हम लोग इसे क्लोज नहीं कर रहे हैं, विदाउट क्लोजिंग ये इंडिकेट कर रहा है कि साउथ पोल है, द साउथ पोल इज प्रेजेंट, बट कहाँ प्रेजेंट, यहाँ पे कहीं होगा, पीछे की तरफ कहीं होगा, ऑन द सेम साइड इट इंडिकेट्स फॉर दिस मैग्नेट की इसके पास नॉर्थ पोल है, बट वेयर इज द नॉर्थ पोल, सर पीछे कहीं होगा, so that's a please never close down, इन्हें कभी भी क्लोज मत कीजिए, या फिर अगर किसी बुक्स में क्लोज लिखा होगा या क्लोज बनाया होगा तो हमेशा इस फॉर्म में बनाना होगा, इट इज यूज मैकेनिकल इंजीनियर्स यूज करते हैं इसे, तो हम लोग इंजीनियरिंग में इसे यूज करते थे, दिस सिंबल इज यूज टू रिप्रेजेंट द कंटिन्यूटी ऑफ एनी रॉड और एनी शाफ्ट, तो किसी भी रॉड की कंटिन्यूटी है यानी वो आगे बढ़ रहा है, यहाँ खत्म नहीं हुआ, वो आगे चल रहा है, तो उसकी उस कंटिन्यूटी को दिखाने के लिए हम लोग ये सिंबल यूज करते हैं, तो ये इन फ्यूचर आप लोगों को देखने को मिलेगा, और या फिर आपको बुक्स में भी जहां पे भी मैग्नेट का दूसरा एंड होगा ना वहां पे स्ट्रेट लाइन नहीं होगी, वहां पे ऐसे कर्व कर्व होगा, तो वो ये दिखाएगा कि आगे चल रहा है, तो आप इधर या तो लेफ्ट कर दीजिए या फिर कुछ ऐसे ड्रॉ कर लीजिए, सो वी हैव टू स्ट्रॉन्ग मैग्नेट्स, हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड होगी कहां से कहां, नॉर्थ पोल टू साउथ पोल, तो इसके नॉर्थ से इसके साउथ तक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, नाउ इनसाइड दैट यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड हम लोगों ने कॉइल लिया, अ रेक्टेंगुलर शेप कॉइल, ओके डन, लेट अस गिव सम नेम टू इट, पी क्यू आर एंड एस, तो इस रेक्टेंगुलर कॉइल का नेम क्या है, पी क्यू आर एस, और हम लोगों ने इसके ऊपर कॉपर की बहुत ज्यादा वाइंडिंग कर दी, क्या कर दी हम लोगों ने इसके अंदर कॉपर्स की वाइंडिंग्स कर दी, तो मैं पूरे पे नहीं कर रहा हूं, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड या फिर बल्कि सा दिखेगा, बट दिस नंबर ऑफ वाइंडिंग्स हैज बीन डन ऑल ओवर इट, तो इस पे नंबर ऑफ वाइंडिंग्स की गई है कॉपर वायर की, तो यहाँ पे ये क्या हो रखा है, कॉपर वायर वाइंडिंग्स, जैसे सोलिनॉइड बनाते हैं ना वैसे ही हम लोगों ने यहाँ पे कॉपर वायर्स की वाइंडिंग की है, ओके, तो वो चारों तरफ है, क्योंकि आप जानते हैं जितने ज्यादा नंबर ऑफ टर्न्स वाइंडिंग करेंगे मैग्नेटिक इफेक्ट उतना ही अच्छा बनेगा, और जितना अच्छा मैग्नेटिक इफेक्ट इस सेंटर वाली बॉडी का बनेगा और एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है तो डेफिनेटली वहां पे फोर्स भी ज्यादा ही बनने वाला है, सो दैट्स व्हाई हम चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा मोटर हमें आउटपुट में फोर्स दे, तो हम नंबर ऑफ वाइंडिंग बहुत अच्छी करते हैं, एंड दिस रेक्टेंगुलर कॉइल, जो ये रेक्टेंगुलर कॉइल है इसे हम लोग क्या बुलाते हैं, आर्मेचर, व्हाट वी कॉल दिस एज अ आर्मेचर, और ये नॉर्थ और साउथ ये हमारे क्या है, ये हमारे हैं स्ट्रॉन्ग मैग्नेट्स, स्ट्रॉन्ग मैग्नेट्स, सो If you have any small motor, अगर आपके पास कोई भी small motor है जो damage हो चुकी है, छोटी motor आती है, if we look out for that for a moment, okay everyone, so just I arranges a small motor जो मेरे पास available है, so first of all, जो अब तक हम लोगों ने parts यहाँ पे check out किए, that we require the two strong magnets, हमें दो strong magnets चाहिए, एंड इफ आई यूज अ स्मॉल मोटर, मैं आपको साथ इस नेक्स्ट या फिर बाद में एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जिसमें इस मोटर को क्लियरली व्यू दिखाता हूँ, बट इफ यू कैन सी फ्रॉम हियर दैट इन दिस, इफ यू हैव, अगर आपके पास ऐसा कोई स्मॉल मोटर अवेलेबल होता है, एक छोटा सा मोटर जो हमारे पास टॉयज में कार्स में आता है, तो आप एक बार उसे चेकआउट कर सकते हैं, तो उसमें आपको करना क्या है कि यहाँ पे साइड में दो नॉब्स होते हैं, So, जो उस प्लास्टिक के कवर के साथ अटैच होंगे, कुछ इस तरीके की मोटर आती है, आप जानते हैं यहां से, ओके, सो आपको उन नॉब्स को बाय यूजिंग द स्क्रू ड्राइवर आपको उसे थोड़ा सा रिमूव कर लेना है, ओके, थोड़ा सा एफर्ट, एंड व्हेन यू ओपन दैट अप तो आपको यहाँ पे कुछ तीन मेन कंपोनेंट दिखाई देने वाले हैं, सो बेसिकली थ्री मेन कंपोनेंट्स चाहिए, द फर्स्ट मेन कंपोनेंट इज द स्ट्रॉन्ग मैग्नेट, क्या है फर्स्ट मेन कंपोनेंट, स्ट्रॉन्ग मैग्नेट चाहिए हमें यहाँ पे, एंड
फॉर दैट हम लोग यहाँ पे टू पोल्स यूज करने वाले हैं. सो जब आप यहाँ पे देखेंगे यू विल सी दैट देर आर टू मैग्नेट, वन ऑन दी अपर साइड एंड वन ऑन दी डाउन साइड. तो दो मैग्नेट है, एक ऊपर और एक नीचे. सो वन इज द नॉर्थ पोल, अनदर वन इज साउथ पोल. शायद आप नहीं देख पा रहे हैं बट अगर मैं इसका मैग्नेटिक इफेक्ट अगर आपको दिखाऊं सो इट विल गेट अट्रैक्टेड. वो इसके पास अट्रैक्टेड होगा, मतलब गिरेगा नहीं. सो मैग्नेट इज गोइंग टू अट्रैक्ट. सो दिस इज योर फर्स्ट पार्ट. नाउ द सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग, जो सेकेंड इंपॉर्टेंट पार्ट हमें रिक्वायर्ड है, आर्मेचर. मीन्स दैट कॉइल जिसके पास कॉपर की वाइंडिंग्स हो. And this is the armature. So this was the magnet, and now this is the armature. ये armature है हमारे पास यहाँ पे, जिसमें अगर आप देख पा रहे हो, this are the ये जो आपको orange orange type के wires दिखाई दे रहे हैं. So these are the copper wires जो हम लोगों ने यहाँ पे use किए हैं, windings की हैं. तो आप इन्हें open करके देखेंगे तो आपको यहाँ पे windings दिखाई देगी, बहुत सारे number of winding. क्योंकि जितने ज़्यादा winding होंगी करंट इफेक्ट उतना ही ज्यादा होगा. जितना ज्यादा करंट इफेक्ट होगा तो मैग्नेटिक इफेक्ट उतना बनेगा, और जितना ज्यादा मैग्नेटिक इफेक्ट होगा तो फोर्स भी उतना ज्यादा, और जितना ज्यादा फोर्स होगा तो आपकी जो रोटेशन का स्पीड है उतना ही ज्यादा होगा, जिसे हम जनरल लैंग्वेज में क्या बुलाते हैं, आरपीएम. हम क्या बुलाते हैं, इस मोटर का या गिवन मोटर का आरपीएम कितना है. मीन्स रेवोल्यूशन और रोटेशन पर मिनट. Means, एक मिनट में वो कितने रोटेशन करता है. ओके सो उसके लिए हमें कॉपर वाइंडिंग्स चाहिए. नाउ दीज आर द कॉपर वाइंडिंग्स. अगर आप लोग इन्हें विजुअलाइज करोगे कि ये वेरी थिन है, बहुत थिन वायर्स यूज किए गए हैं, तो ऑब्वियसली बात है बाय द कैमरा वो विजिबल नहीं हो पाता है. बट अगर आप लोग इसे किसके थ्रू देखें, व्हेन यू थ्रू बाय योर नेक्ड आईज, अगर आप इसे प्रैक्टिकली देखते हैं, और आई सजेस्ट एवरीवन एक मोटर कहीं ना कहीं से ढूंढ लो यार, मिल ही जाएगा किसी ना किसी, हर किसी के घर पे, और उसे ओपन कर लो. जब तक हम लोग चीजों को तोड़ेंगे नहीं, एक्सप्लोर नहीं होगा कुछ भी. ओके तोड़ने का मतलब ये नहीं घर के सामान तोड़ने, ऐसा कुछ नहीं करना है यार, बट जो चीज यूज में नहीं है आप यूज नहीं कर रहे हो. ओके एक मोटर पड़ा हुआ है तो उसे आप चेकआउट करके देखिए कि उसके पास पार्ट्स क्या है. Now, the ends of the armature, जो armature यानी जो windings आ रही है, यहाँ से एक winding गया घूमते घूमते और वो यहाँ से आया. So these ends are connected across the ring. ये जो end है वो ring के साथ connected मिलेंगे आपको. But this ring is not been a continuous. मतलब ये ring पूरा ring नहीं है. और अगर आप लोग इसके bottom side पे देखो, जहां से आप लोगों ने वो कैप ओपन किया था ना प्लास्टिक वाला, उस तरफ आपको सर्कुलर रिंग्स यानी सर्कुलर एक कैप जैसा दिखाई देगा, बट वो कैप कंप्लीटली कनेक्टेड नहीं है. मींस उनके बीच में कुछ गैप है. एंड वी कॉल दीज एज अ, हम लोग इन्हें बुलाते हैं स्प्लिट रिंग्स. व्हाट वी कॉल दीज एज अ स्प्लिट रिंग. स्प्लिट अलग अलग है बट सर्कुलर रिंग्स की फॉर्म में. ओके सो दिस इज द पार्ट, ये जो आपको अंदर मिलेगा उस मोटर के अंदर. तो द आउटर शेल ऑफ द कवर एरिया, इसके अंदर मैग्नेट होगा. ओके इनसाइड दैट यू विल गेट द आर्मेचर. आपको आर्मेचर मिलेगा जिसमें कॉपर वाइंडिंग और जो एंड वायर्स है, जहां पे आपका एंड कनेक्शन है वहां पे आपको सर्कुलर रिंग्स मिलेंगी, बट देखना उनके बीच में गैप होगा. इट शोज दैट दीज आर द स्प्लिट रिंग्स. ओके नाउ The last and the most important part, जो यहाँ पे lie down करता है, जहाँ पे आप wire connect करते हैं, जहाँ से आपका current जाता है, वहाँ पे आपको two small अंदर brushes type के structure मिलेंगे, जो आपके split ring के ऊपर जाके hold होते हैं. So we will get two small brushes like structure, जिसे हम लोग जब यहाँ पे connect करते हैं, तो वो उसके ऊपर slide होते हैं. So when we will meet, obviously बात है जब भी हम practically meet करेंगे, when our school will open, I will have that demonstration. ये demonstration हम लोग easily देखेंगे. Okay, basically, okay. At the end मैं आप लोगों को एक focus video और बनाऊंगा अभी के लिए, क्योंकि focus board पे है तो अभी cut करना possible नहीं है because lecture get affected. But at the end मैं एक small video और आपको separately बना के दूंगा, focus आज ही मिल जाएगा आप लोगों को, जिसमें आप इन पार्ट्स को इजीली फोकस करके जूम करते हुए देख पाएंगे. ओके सो दैट स्प्लिट रिंग्स के एज पर, इनके एजेस पर आपको यहां पे ब्रशेस मिलेंगी. मींस
इस टाइप के दो पीसेस मिलेंगे एंड वी कॉल देम एज अ, हम लोग इन्हें बुलाते हैं कार्बन ब्रशेस। वो कार्बन की ब्रशेस हैं, जनरली दे आर मेड अप ऑफ ग्रेफाइट, तो जनरली वो ग्रेफाइट की बनी होती हैं। एंड द एंड, उसके जो दोनों एंड है वो बाकी अदर वायर से जाते हुए आपकी किससे कनेक्टेड हो जाएंगे, बैटरी एंड द की। सो दिस इज योर बैटरी, जहां से आप लोग करंट सप्लाई करने वाले हैं। दिस इज द की, यू ऑल नो दैट व्हाट इज द पर्पस ऑफ द की। द पर्पस ऑफ द की इज टू कंट्रोल द करंट, यानी स्विच ऑन एंड स्विच ऑफ का काम करना। दिस इज द डायग्राम फॉर द व्हाट, इलेक्ट्रिक मोटर लेबल डायग्राम, जिसमें आपने पार्ट्स ने लेबल किया। और हमारे पास अगर मैं अब आपके साइड बाय साइड कंस्ट्रक्शन पे आ जाऊं, दोनों काम एक साथ करते हैं, और कंस्ट्रक्शन पे आते हुए चलिए इसके पार्ट्स को देखते हैं। सो द फर्स्ट इंपॉर्टेंट पार्ट इज स्ट्रॉन्ग मैग्नेट्स। तो सबसे इंपॉर्टेंट पहला पार्ट क्या है, स्ट्रॉन्ग मैग्नेट्स चाहिए, टू मैग्नेट्स, वी रिक्वायर टू मैग्नेट्स जिनमें हमें क्या मिल सके, स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड मिल सके। नाउ दिस इज द स्मॉल मोटर, चीपर होता है। अगर आप इसे मार्केट से खरीदने जाएं तो आपको 20 रुपीस 25 रुपीस का किसी भी इलेक्ट्रिकल शॉप पे अवेलेबल मिल जाती है। वैसे तो आपके पास पुरानी होगी, कोई टॉयज में पक्का मिल जाएगी। अगर कोई टॉय आपका खराब हो चुका है जिसमें मोटर यूज होती थी, अब आपके यूज नहीं है, तो आप तोड़ दो उसे, अब उसे बचा के रखने का कोई बेनिफिट नहीं, उसे ब्रेक करो, उसमें से मोटर निकालो और उस मोटर को फिर एक्सप्लोर करो। तो यहाँ पे टू स्ट्रॉन्ग मैग्नेट्स है, बट मैं क्लियर कर देता हूं, देयर आर टू टाइप्स ऑफ द मोटर्स जो हमारे पास अवेलेबल होती हैं। नंबर वन इज द डीसी मोटर एंड नंबर टू इज द एसी मोटर। डीसी मोटर, नेम डीसी मींस डायरेक्ट करंट, एक ऐसा करंट जो हमने इलेक्ट्रिसिटी में बात किया था जिसका मैग्नीट्यूड कॉन्स्टेंट रहता है। एंड दैट डीसी, डीसी करंट हमें किससे मिलता है, बैटरी। तो ऑल दी बैटरीज जो आपके सराउंडिंग में अवेलेबल है, द बैटरी और द सेल जो आप टॉर्च में यूज करते हैं, आप वॉच में यूज करते हैं, आपके घर पे इन्वर्टर का बैटरी होगा, दैट ऑल दी बैटरीज, जितनी भी बैटरीज हैं, दीज ऑल बैटरीज आर द सोर्स ऑफ डीसी। तो ये याद रखिए कि सारी बैटरी डायरेक्ट करंट के सोर्सेज है, वो डीसी यानी डायरेक्ट करंट देती है। नाउ द सेकेंड करंट इज एसी, अल्टरनेट करंट, द करंट जिसका वैल्यू कॉन्स्टेंटली चेंज होता रहता है, जो हमारे घरों में आती है। सो द मेन सप्लाई जो हमारे घरों में आती है वो एसी है। वो मैं आपको इस चैप्टर के एंड में जब हम एसी जनरेटर बनाएंगे तब मैं आपको एसी करंट डिटेल में और अच्छे से समझा पाऊंगा। नाउ द पॉइंट इज दैट कि सिर्फ दो टाइप के करंट है और हमारी मोटर को दोनों पे वर्क करना होता है। सो बेसिकली जो मोटर मैंने अभी आपके सामने एक्सप्लोर की है, दिस मोटर इज द डीसी मोटर, ये डीसी मोटर है, मतलब ये मोटर बैटरी पे वर्क करती है। अगर आप इस मोटर को अपने इलेक्ट्रिकल सप्लाई के साथ डायरेक्ट कनेक्ट करते हैं, जो भी प्लग है या उस पर, तो डेफिनेटली इसके डैमेज होने के चांसेस बन जाते हैं। तो ये डीसी है, इसके पास स्ट्रॉन्ग मैग्नेट है, डायरेक्ट करेंट पे काम करेगा। ओके, एक और चीज डिफरेंस जो मैं बता देता हूं यहाँ पे, ओके, अगर मुझे कोई एसी मोटर मिला जो खराब है अभी लॉकडाउन में, ऑब्वियसली बात है अगर मेरे घर पे हुआ तो मैं वो भी एक्सप्लोर करने की कोशिश करूंगा आप लोगों के साथ, ओके, बट अभी के लिए हम लोग इस डीसी मोटर को देखें। तो जहां पे भी डीसी मोटर अवेलेबल होगा, जब भी आप इन मोटर्स को चेकआउट करेंगे, यू विल गेट द टू मैग्नेट, ऑब्वियसली बात है मैग्नेट्स मिलेंगे, बट बोथ द मैग्नेट्स आर परमानेंट मैग्नेट। दोनों मैग्नेट क्या है, परमानेंट मैग्नेट है। इसका मतलब क्या हुआ, परमानेंट मैग्नेट, द मैग्नेट जिसकी प्रॉपर्टी परमानेंटली रहती है, ये बात हमने पहले भी की थी। अब मैं आपसे बात कर रहा हूं, इस सेल के साथ कोई इलेक्ट्रिसिटी का सप्लाई कनेक्टेड नहीं है अभी, बट अगर मैं किसी आयरन पीस को इसके पास लेके जाता हूं, तो जनरली यही है, तो इट गेट अट्रैक्टेड टू दैट। व्हाई, बिकॉज इस मैग्नेट के पास अभी भी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी है। सो डीसी में हमारे पास जो मैग्नेट्स यूज होता है वो परमानेंट है, बट अब आ जाइए एसी मोटर। अब हमें कैसे पता चले सर ये डीसी मोटर है या एसी मोटर है, तो अगर मैं आपको फिजिकल अपीयरेंस का डिफरेंस बताऊं, एसी मोटर में जो मैग्नेट होगा वो परमानेंट मैग्नेट नहीं होगा। देखो मोटर है, तो मोटर के लिए आपको पहले मैग्नेटिक फील्ड चाहिए, फिर एक करंट कैरिंग कंडक्टर चाहिए। तो मैग्नेटिक फील्ड होगा, करंट होगा, तभी तो फोर्स होगा।
तो पॉइंट है कि मैग्नेटिक फील्ड कहां से अरेंज किया, तो यहां पे तो आपने परमानेंट मैग्नेट यूज कर लिया जैसे डीसी मोटर में यूज किया, बट एसी मोटर में हम परमानेंट मैग्नेट यूज नहीं करते हैं। व्हाट वी यूज अनदर टाइप ऑफ मैग्नेट, व्हाट इज दैट, जो आप लोगों ने पढ़ा है इलेक्ट्रोमैग्नेट सॉलिनॉइड टाइप। तो अब हमारे पास जो डीसी एसी मोटर्स होगा, इन एसी मोटर्स हमारे पास टू वाइंडिंग्स होंगी। नंबर वन वाइंडिंग जो आर्मेचर की होगी, तो जो अंदर कॉइल घूमने वाला है जो अभी हम देखेंगे वर्किंग में, सो द कॉइल व्हिच इज गोइंग टू रोटेट इनसाइड, उस कॉइल को, वो जो कॉइल अंदर रोटेट हो रहा है वो वाली कॉइल आपकी क्या है, उस पे वाइंडिंग है। बट इस बार हम परमानेंट मैग्नेट ना यूज करते हुए कौन सा मैग्नेट यूज कर रहे हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेट। और ये चीज तो आप जानते हैं दैट इलेक्ट्रोमैग्नेट जो हमारे पास अवेलेबल हैं, जो इलेक्ट्रोमैग्नेट्स हम बनाते हैं, जो हम लोगों ने देखा था, तो उसके लिए हमें सोलेनोइड यानी वाइंडिंग्स करनी पड़ेगी। तो एक वाइंडिंग मैग्नेट बनाने के लिए होती है और एक वाइंडिंग। अब देखो उसमें दोनों काम एक साथ होंगे, तो हम करंट की सप्लाई सोलेनोइड को भी देंगे ताकि वो मैग्नेटिक इफेक्ट बनाए, और करंट की सप्लाई हम आर्मेचर को भी देंगे ताकि उसे फोर्स एक्सपीरियंस, यानी उसी करंट से दोनों काम हो जाएंगे। वो एक डायलॉग सुना होगा ना, एक पंथ दो कार्ज, यानी एक रास्ते से दो काम हो गए, ओके, एक तीर से दो निशाने। कोई भी डायलॉग, कोई भी स्लोगन, मुहावरा यहाँ पे डाल सकते हो, और एसी मोटर में ये दोनों काम हो जाते हैं, ओके। और अगर आप एसी मोटर को देखो, तो उन एसी मोटर में अगर आप लोग, जैसे मान लीजिए इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई नहीं है, और उस इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई ना होने के बावजूद अगर आप किसी आयरन पीस को, आयरन बॉडी को अगर आप किसी उस एसी मोटर के पास लेके जाते हो, तो वो अट्रैक्ट नहीं शो करेगा। कब? जब आपने उसे इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई नहीं दी है। क्यों? क्योंकि वो जब तक करंट नहीं है तब तक कोई मैग्नेट ही नहीं है, इलेक्ट्रोमैग्नेट ही है, कि वो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी तभी शो करेगा जब करंट पास होगा उससे। एंड दैट्स व्हाई वहां पे वो इंपॉर्टेंट है कि भाई उसमें आपने करंट दिया, जैसे करंट दिया वो मैग्नेट भी बना, फिर अंदर आर्मेचर वाले वो फोर्स भी एक्सपीरियंस हुआ सारा काम, और जैसे ही ऑफ हुआ वो एक नॉर्मल मटेरियल की तरह है वहां पे, गॉट इट। बट यहाँ पे परमानेंट मैग्नेट है जो हमारी डीसी मोटर्स में होते हैं, ओके। सो दिस इज द होल अबाउट द कंस्ट्रक्शन एसी और डीसी मोटर के बारे में बेसिक बताया। सो व्हाट आर द बेसिक पार्ट्स, स्ट्रॉन्ग मैग्नेट, तो सबसे पहला कंपोनेंट हमारा स्ट्रॉन्ग मैग्नेट। सो स्ट्रॉन्ग मैग्नेट्स आर यूज्ड to provide strong uniform magnetic field. So हम लोग strong magnet use कर रहे हैं क्या चीज बनाने के लिए, to provide or to produce strong uniform magnetic field, ताकि strong magnetic field बन सके। What is the second part that we use is armature. Okay, so what is the armature? It is, okay, here I use a armature of rectangular, but जो मैंने आपको दिखाया था वो कहीं ना कहीं rectangular ना होते हुए circular form का है, तो वो तो shape के और design के ऊपर होता है, ताकि वो motor कैसा design का है वो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो armature का shape matter नहीं करता, rectangle, यहाँ पे rectangle लिया, आप चाहे circular form का armature लीजिए, it doesn't matter, बस उस पे winding होनी चाहिए। So armature, it is the coil placed in between the magnets. ये वो coil है जो आप लोगों ने magnets में रखा, in between the magnets and over which copper wire is wounded. जिसके ऊपर आप लोगों ने कॉपर वायर की वाइंडिंग की, ओके। नाउ द थर्ड इंपॉर्टेंट पार्ट जो हमारे पास है वो है स्प्लिट रिंग। सो द थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग इन द मोटर जो हमें चाहिए वो है स्प्लिट रिंग्स। सो टू हाफ रिंग्स आर यूज्ड which is connected to ends of armature.
सो जो आर्मेचर के एंड पर कनेक्ट होंगे। सो लेट सपोज ये वाला जो रिंग है इसे S1 नाम दे देते हैं एंड लेट सपोज दिस रिंग इज S2। सो S1 रिंग किसके साथ कनेक्टेड है? P एंड के साथ कनेक्टेड है। सो दिस इज योर P एंड एंड S2 रिंग किसके साथ कनेक्टेड है? S। सो दो रिंग्स हैं तो S1 एंड S2। ओके, नाउ द फोर्थ एंड द लास्ट पार्ट इज कार्बन ब्रशेस। चलिए इन दोनों ब्रशेस को भी नाम दे देते हैं B1 एंड B2। सो ब्रश B1 इज कनेक्टेड विद S1 एंड ब्रश B2 इज कनेक्टेड विद S2। सो टू ग्रेफाइट, सो जनरली एज आई टोल्ड यू इट इज मेड अप ऑफ ग्रेफाइट। सो टू ग्रेफाइट ब्रशेस आर कनेक्टेड विद स्प्लिट रिंग्स। दे आर कनेक्टेड विद व्हाट? स्प्लिट रिंग्स। सो दे आर कनेक्टेड विद स्प्लिट रिंग्स टू स्लाइड ओवर देम, टू स्लाइड ओवर देम, ताकि वो उनके ऊपर स्लाइड कर सके। और वो क्यों? वो अभी हम लोग जैसे वर्किंग को डिस्कस करेंगे, वी विल गेट टू नो अबाउट दैट। सो दिस इज द डायग्राम एंड द कंस्ट्रक्शन फॉर द इलेक्ट्रिक मोटर। तो उसका डायग्राम और उसका कंस्ट्रक्शन पार्ट, आई होप यू गॉट इट डन। सो प्लीज नोट इट डाउन द डायग्राम, ड्रॉ द डायग्राम विद द लेबलिंग एंड द कंस्ट्रक्शन पार्ट। नाउ एट द एंड व्हाट वी आर गोइंग टू डू, वी आर गोइंग टू डिस्कस द वर्किंग। अब हम लोग इसकी वर्किंग को डिस्कस करने वाले हैं। सो द फिफ्थ पार्ट इज, जो कभी भी किसी भी डिवाइस का पढ़ते हैं कि वो काम कैसे करता है, हाउ इट वर्क्स। ओके, किस प्रिंसिपल पे करता है वो हमने देख लिया, बट कैसे करेगा वो देखते हैं। तो लेट्स स्टार्ट विद दैट। तो मोटर सेटअप है, लेट्स प्लग इन द की। चलिए की को प्लग इन कर देते हैं, की को ऐड कर देते हैं, तो क्लोज कर देते हैं। तो जैसे की प्लग किया तो सर्किट कंप्लीट। तो बैटरी से क्या पास होगा? करंट। वी ऑल नो दैट करंट ऑलवेज फ्लो फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव। तो चलिए चलाना शुरू करते हैं। सो ये करंट कहां से आया? पॉजिटिव से। चलिए गाड़ी चला रहे हैं, सो गाड़ी और अ व्हीकल ऑफ आई करंट जो यहां से चल रहा है पॉजिटिव। पॉजिटिव से कहां गया? ब्रश B1। ओके, ब्रश इज मेड अप ऑफ ग्रेफाइट एंड यू ऑल नो दैट इन द केमिस्ट्री, अगर आपके कार्बन एंड कंपाउंड टॉपिक हो चुका है, सो इन द कार्बन एंड कंपाउंड चैप्टर इन एनसीईआरटी द थर्ड और द फोर्थ पेज, जिसमें आपका राइट साइड में एक कॉलम बना होगा जिसमें ग्रेफाइट और डायमंड के कुछ स्ट्रक्चर और बिहेवियर को समझाया गया है, क्योंकि ग्रेफाइट और डायमंड दोनों ही कार्बन कंपाउंड्स हैं। नाउ इन द ग्रेफाइट यू विल गेट टू नो दैट कि ग्रेफाइट कार्बन से बना है, बट द स्ट्रक्चर ऑफ द ग्रेफाइट इज इन सच अ मैनर दैट इट अलाउज द गुड कंडक्टिविटी। सो यानी ग्रेफाइट के अंदर कंडक्टिविटी अच्छा होता है। ओके, पहली बात तो ये, तो इसलिए हम लोगों ने इसे यूज कर लिया। ओके, अब आपका सवाल उठ सकता है, सर गुड कंडक्टर तो कॉपर भी है, बाकी अदर भी है, तो हम लोगों ने ग्रेफाइट ही क्यों लिया? तो उसका आंसर आपको वर्किंग के एंड तक मिलेगा। सो नाउ द करंट एंटर्स टू द ब्रश B1। ब्रश B1 किसके साथ कनेक्टेड है? S1 के साथ। S1 से P, ओके, S1 से कहां? P, P से Q, Q से R, R से S, S से वापस S2, S2 किसके साथ कनेक्टेड है? B2, B2 से करंट आते हुए वापस नेगेटिव में एंटर मार। सो आई थिंक द सर्किट इज कंप्लीट। पॉजिटिव से घूम के पूरा नेगेटिव पे आ गया। सो हमारा वर्किंग क्या हुआ? As soon as key is plug in, जैसे ही आप लोग की को प्लग इन करते हैं, करंट फ्लोस थ्रू द आर्मेचर। तो करंट किससे फ्लो करना शुरू करेगा? आर्मेचर से। नाउ एवरीवन प्लीज लुक एट द आर्मेचर। सो दिस आर्मेचर जिसके पास अब क्या प्रेजेंट है? करंट प्रेजेंट है। एंड कहां पे प्लेस है? दिस आर्मेचर इज प्लेस इन बिटवीन द मैग्नेट, दो मैग्नेट्स के बीच में, जहां पे एक स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड है। सो ये वही केस हो गया ना,
A current carrying conductor is placed in a strong magnetic field. जो हमारा principle था, जो हमारा last lecture का last topic था. And whenever the current carrying conductor is placed in a strong magnetic field, it experiences a force. तो इसे force experience होगा. तो चलिए पढ़ते. तो the rule that we use to find out the direction of force is Fleming left hand rule. तो चलिए पहले PQ को study करते. For PQ arm. तो मैग्नेटिक फील्ड कहां लग रहा है? नॉर्थ से साउथ. करंट कहां जा रहा है? ऊपर की तरफ. करंट कहां जा रहा है? ऊपर की तरफ, P टू Q. और मैग्नेटिक फील्ड नॉर्थ से साउथ. सो वेयर इज द डायरेक्शन ऑफ माय थंब? एंड यू ऑल नो दैट द थंब रिप्रेजेंट्स द फोर्स. तो फोर्स का डायरेक्शन कहां है? इनवर्ड. कहां है फोर्स का डायरेक्शन? इनवर्ड. यानी जो PQ आर्म है वो अंदर की तरफ मूव करेगा, अंदर की तरफ लेके जाएगा. If I give you the one best example, अगर मैं यहाँ पे available एक book को use कर लेता हूँ यार, okay? So one of the physics book जो मेरे पास available है यहाँ पे, तो imagine यही हमारा armature, okay? चलो एक बार imagine कर लेते हैं. And if I write something here, so if I write here, this is P, this is Q, this end is R, and this end is S. Okay, I think visible P Q R S. Okay, इन्हीं के पीछे लिख देता हूँ. ये R है यहाँ पे, तो ये R है पीछे ही, ये वही R है, ये Q है. Okay, this one is P and this one is S. Okay, no problem in that. Book damage नहीं होगा, कुछ नहीं होने वाला, जहाँ से समझ में आए. So this was the P Q R S. तो जैसे ही हमने की को plug in किया तो brush B1 से S1 और S1 से कहाँ जा रहा है? P, और P से current कहाँ जा रहा है? Q. तो करंट पहले P से कहां जा रहा है? Q. और हम लोगों ने whenever we apply the Fleming left hand rule, so magnetic field north से south, करंट ऊपर जा रहा है, तो force कहां गया? अंदर की तरफ, inward. तो PQ कहां की तरफ move करेगा? अंदर की तरफ. Done? Okay? So PQ कहां move करने वाला है? अंदर की तरफ. इस तरीके से देखो, PQ अंदर गया. Okay? और at the same time वही करंट R से S भी आ रहा है सामने वाली में. चलिए इस पे अप्लाई करते फोर्स. मैग्नेटिक फील्ड नॉर्थ से साउथ, करंट कहां आ रहा है? नीचे. तो इस पे फोर्स कहां लगेगा? आउटवर्ड, आपकी तरफ. सो आर एस पे फोर्स कहां लग रहा है? आउटवर्ड. ओके ओके, किसी के दिमाग में क्यू आर आ रहा हो तो लेट मी क्लियर, क्यू आर पे कोई फोर्स नहीं लगेगा. व्हाई? मैग्नेटिक फील्ड कहां लग रही है? नॉर्थ से साउथ, यानी इस डायरेक्शन में. करंट भी कहां जा रहा है? उसी डायरेक्शन में. तो इसका मतलब मैग्नेटिक फील्ड और करंट की डायरेक्शन क्या हो गई? सेम. मैग्नेटिक फील्ड और करंट की डायरेक्शन सेम हो गई. अब ये आप जानते हैं कि करंट की डायरेक्शन जो है वही वेलोसिटी वेक्टर की डायरेक्शन है, और जो वेलोसिटी वेक्टर का डायरेक्शन है वही लेंथ वेक्टर का डायरेक्शन है. लास्ट लेक्चर को रिवाइज कीजिए. इसका मतलब क्यू आर के लिए, क्यू आर के लिए थीटा कितना हो गया? जीरो डिग्री. और फोर्स एक्टिंग ऑन एनी कंडक्टर बिल साइन थीटा, और यहां पर थीटा जीरो है, तो फोर्स कितना लगा? साइन जीरो, जीरो. तो कोई फोर्स नहीं लगा. तो इसका मतलब क्यू आर से करंट तो जा रहा है. और मैंने आपसे लास्ट टाइम डिस्कस भी किया था कि जरूरी नहीं कि हर बार करंट कैरिंग कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में फोर्स एक्सपीरियंस हो. एक कंडीशन है, एक केस है. इन दैट केस जब भी आप उस करंट कैरिंग कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में प्लेस करेंगे तो फोर्स जीरो होगा. एंड दैट केस इज जब थीटा जीरो. तो क्यू आर वही केस हो गया. बट पी क्यू एंड आर एस, पी से लेके क्यू और आर से लेके एस, एंगल कितना डिग्री है? 90 डिग्री. देखो मैग्नेटिक फील्ड यहां जा रहा है तो करंट ऊपर जा रहा है, यहां पे मैग्नेटिक फील्ड नॉर्थ से साउथ है तो करंट नीचे आ रहा है. तो थीटा कितना डिग्री? 90. और जब भी थीटा 90 होगा तो फोर्स मैक्सिमम होगा. और जहां पे फोर्स लगेगा मींस पी क्यू आर्म पे लग रहा है, आर एस आर्म पे लग रहा है, तो जहां पे फोर्स लगेगा वहीं पे तो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल लगा के फोर्स की डायरेक्शन ही निकालेंगे ना. क्यू आर पे तो फोर्स ही नहीं लग रहा है, और जब फोर्स ही नहीं लग रहा तो फिर डायरेक्शन किस चीज की निकालने वाले? गॉट इट? सो दिस इज द पॉइंट जो मैं आपके सामने रखना चाहता था. सो हमारे पी क्यू कहां गई? अंदर. और आर एस कहां गया? आउटवर्ड. सो पी क्यू अंदर की तरफ जाएगा और आर एस बाहर की तरफ आएगा. तो ये क्या कर रहा है? घूम रहा है. And after 180 degree rotation, 180 degree ना बिल्कुल एकदम पीछे आ गया. और जैसे ही 180 degree घूमेगा तो यहाँ पे Q, यहाँ पे P, यहाँ पे R और यहाँ पे S. चलिए उस चीज को यहीं से करते हैं. So when the current flows through the armature, thus
पी क्यू एंड आर एस आर्म विल एक्सपीरियंस मैग्नेटिक फोर्स ड्यू टू किसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड की वजह से उन्हें मैग्नेटिक फोर्स एक्सपीरियंस होगा एंड अकॉर्डिंग टू विच रूल फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल PQ moves inward and RS moves outward. तो PQ अंदर की तरफ मूव करेगा और RS आउटवर्ड की तरफ मूव करेगा. तो इस तरीके से दिस PQ आर्म, ये जो PQ है वो अंदर की तरफ गया और RS बाहर की तरफ आया और इस तरीके से ये घूमना शुरू हुआ. ओके, अब देखते हैं. तो जैसे जैसे ये PQ अंदर की तरफ जा रहा है और RS बाहर की तरफ आ रहा है, तब इस बात पे थोड़ा सा ध्यान देते हैं. सो PQ किसके साथ कनेक्टेड है? S1. और RS किसके साथ कनेक्टेड है? S2, ये वाला एंड. तो जैसे ही PQ अंदर जाएगा और RS बाहर आएगा, तो ये दोनों कनेक्टेड हैं रिंग्स के साथ, जो स्प्लिट है, आधी आधी रिंग है, S1 और S2. तो P के साथ S1 है और S के साथ S2 है. तो P घूम के यहां पे आ गया आफ्टर 180 डिग्री रोटेशन. सो आफ्टर हाफ साइकिल, कितना साइकिल? हाफ मींस 180 डिग्री रोटेशन. 180 डिग्री रोटेशन के बाद क्या होने वाला है? प्लीज लेट मी नो. पी क्यू आर एस, ये घुमा एंड दिस, मतलब बुक का बैक साइड आ गया, तो 180 डिग्री हो गया. अब 180 देखो, देखो यहां पे क्यों था, ये क्यू ही है. तो आफ्टर 180 डिग्री रोटेशन अब आपकी पोजीशन क्या हो गई है वो देखिए. अब हमारा पोजीशन क्या हो गया है, यहां से अगर इस बुक के कंपेयर करें तो यहां पे आ गया क्यू, यहां पे आ गया पी, यहां पे आ गया एस और यहां पे आ गया आर. ओके, वो डायग्राम आप लोग पहले बना चुके हो. ओके, ये आप 180 डिग्री के बाद है, आफ्टर 180 डिग्री. इसे दोबारा से वर्किंग में बाद में बना लेंगे. तो एक कंस्ट्रक्शन में बना लिया डायग्राम में, वो हमारा पी क्यू आर एस में करंट दिखा दिया. अब 180 डिग्री के बाद इसे दोबारा बनाएंगे आफ्टर 180 डिग्री रोटेशन. तो पी क्यू यहां पे आ गया. तो अगर पी यहां पे आ गया तो पी किसके साथ कनेक्टेड था? एस वन के साथ. तो ये जो S1 वाला रिंग है ये घूम के P के साथ आ गई यहां पे, और जो S1 जो S2 के साथ कनेक्टेड था, जो S S2 के साथ कनेक्टेड था, वो इसके साथ घूम के यहां पे आ गया. सो ऑब्वियसली बात है, P कनेक्टेड विद S1 एंड S was कनेक्टेड विद S2. तो जब P रोटेट करके उधर जाएगा तो S1 भी उधर गया और S2 भी इधर आ गया, उनके साथ रोटेट किए वो. बट द ब्रशेस का काम यहां पे शुरू होता है. तो देखो स्प्लिट रिंग्स ने उन्हें घुमा. बट अब आप सोचिए, अगर हम ये सिस्टम यूज नहीं करते और हम पी एंड को डायरेक्ट बैटरी के नेगेटिव के साथ लगा दो और एस एंड को डायरेक्ट पॉजिटिव के साथ, तो अगर डायरेक्ट जोड़ दिया, इफ यू मेक अ कनेक्शन डायरेक्टली, तो जैसे ही ये घुमा, जैसे ही आर्मेचर घुमा, तो बैटरी भी घूमेगा. अब हमारी बैटरी भी घूमती रहेगी यार, देखो इतनी जोर जोर से, तो ये थोड़ी होने वाला है. तो हमारा जो आउटर सोर्स है, जो बैटरी है, वो थोड़ी घूमती है, मोटर के अंदर के पार्ट घूमते हैं. पर ये थोड़ा सोचने वाला बात है कि हम मोटर की हेल्प से, सॉरी इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से मोटर को घुमाने वाले हैं, तो अंदर रोटेशन मोशन है और बाहर कैसा भी मोशन नहीं है, क्योंकि बैटरी थोड़ी घूमेगा. बट करंट का कनेक्शन लगातार होना चाहिए. सोच के देखो, हमें करंट कंटिन्यूअसली सप्लाई करना है और अंदर घूमना चाहिए बाहर नहीं घूमना चाहिए, ये एक क्वेश्चन मार्क था और ये डिफिकल्टी थी मोटर को डिजाइन करते टाइम कि ऐसा क्या करें कि ये तो घूमे, अंदर वाला पार्ट तो घूमे, बट ये बाहर वाला पार्ट स्टिल होना चाहिए. यानी अगर मैं आपसे कहूं तो ये वाला जो हिस्सा है ये मैं स्टिल चाहता हूं रेस्ट पे, इसे थोड़ी घुमाएंगे. अगर ऐसा हुआ तो फिर आपकी बैटरी भी घूमती रहेगी, या फिर आपने इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई की अपने घर से, इसका मतलब आपका घर भी घूमेगा फिर. तो
तो दिस इज नॉट गोइंग टू हैपन. सो हमने इस सिस्टम को क्या किया कि अंदर तो घूमे बाहर नहीं घूमे, बट करंट की कनेक्टिविटी हमेशा होनी चाहिए, यानी सर्किट हमेशा क्लोज होना चाहिए. फॉर दैट वी यूजेस द कार्बन ब्रशेस. ये ब्रश है, जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं, लेट सपोज दिस वॉज एस वन. ये क्या है एस वन, जो पहले पी के साथ इधर कनेक्टेड था. ओके, इसके ऊपर मैंने ब्रश लाके रख दिया. क्या कनेक्ट कर दिया, ये कार्बन ब्रश है, ये स्प्लिट रिंग है. अब आपका रिंग रोटेट कर रहा है, क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है, और मेरा ब्रश उसके ऊपर क्या कर रहा है, डज द कनेक्शन ऑफ माय रोटेशन. तो देखो ये बैटरी वाला हाथ है, ये वो वायर है जिसमें बैटरी कनेक्टेड है, ये वो वायर है जिसमें आर्मेचर कनेक्टेड है. तो आप देखो ये आर्मेचर है, तो आर्मेचर रोटेट हुआ. आर्मेचर किसके साथ कनेक्टेड है, स्प्लिट रिंग के साथ कनेक्टेड है. ओके, ये बैटरी है. तो पहले अगर इन दोनों को परमानेंट कनेक्शन कर दो, चलो परमानेंट कनेक्शन करते हैं. तो चलो अगर आपका हाथ घूमेगा, ये वाला हाथ घूमता है, तो इसे भी घूमना ही पड़ेगा. ओके ओके, मैं पूरा 360 नहीं घुमा सकता, बट फिर भी आप समझ पा रहे हैं, दैट इज इसे भी रोटेट होना पड़ेगा. तो बैटरी को भी रोटेट होना पड़ेगा जब आर्मेचर रोटेट होता है, डेफिनेटली, बट ये पॉसिबल नहीं है. तो अब हमें क्या करना है, बैटरी को तो स्टिल रखना है, बट आर्मेचर को घूमते रहना है, क्योंकि मुझे मैकेनिकल चाहिए, क्योंकि ये आर्मेचर आगे जाके अगर आपको फैन बनाना है, तो फैन की जो ब्लेड होती है, जिसे हम पंखड़ी बुलाते हैं फैन की, तो वो लगा देंगे, या जो भी आपको करना है वो आप कर लो, बट आर्मेचर घूमना चाहिए. बट ये नहीं घूमना चाहिए सोर्स, तो इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई स्टिल चाहिए, बट मैकेनिकल जिसमें आउटपुट मिलेगा वो घूमना चाहिए. तो हमने क्या किया, ये आर्मेचर था, आर्मेचर को हमने कनेक्ट कर दिया स्प्लिट रिंग के साथ. ओके, ये हाफ रिंग हो गई आई थिंक. ओके, और स्प्लिट और जो बैटरी का एंड है उसे कनेक्ट कर दिया कार्बन ब्रश के साथ, जो ग्रेफाइट से बनी है. अब यहाँ पे रखा, अब देखो ये वाला हैंड रोटेट करने वाला हो, इट इज गोइंग टू रोटेट, डन, इट इज रोटेटिंग. और जब ये रोटेट कर रहा है तो बताइए ब्रश क्या कर रहा है, व्हाट इज द ब्रश डूइंग ओवर द स्प्लिट रिंग, ब्रश इज स्लाइडिंग, ब्रश उसके ऊपर स्लाइड कर रहा है, फिसल रहा है इस तरीके से. ओके, अब अगर ये इसके ऊपर स्लाइड करता है, तो देखिए ये मेरा आर्मेचर आई थिंक इतना रोटेट हो चुका है, आर्मेचर के साथ स्प्लिट रिंग भी रोटेट हुई. क्या मेरा बैटरी वाला सोर्स रोटेट हुआ, नो, बट क्या उसके साथ साथ क्या आपका कनेक्शन कभी ब्रेक हुआ, क्या आपका कनेक्शन टूटा, नहीं सर. क्या हमने उस कनेक्शन को स्लाइड में रख लिया. तो व्हाट इज द पर्पस ऑफ कार्बन ब्रश एंड द स्प्लिट रिंग, यानी स्प्लिट रिंग और कार्बन ब्रश के पेयर का काम क्या है, कि अंदर अगर आर्मेचर घूमता है तो बाहर मोशन को ट्रांसफर नहीं करना है, यानी वो मोशन के ट्रांसफर को तो डिसकंटिन्यूअस कर देते हैं, बट करंट की सप्लाई को कंटिन्यूअस रखेंगे. यानी अंदर रोटेशन मोशन है तो बाहर नहीं होने वाला, तो मोशन को तो तोड़ दिया, बट साथ के साथ जुड़े रहे ताकि इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई भी सप्लाई कंटिन्यूअसली हो सके. सो आई थिंक आई होप मैं पॉसिबली आप तक ये कन्वे कर पा रहा हूं कि ये किस तरीके से पॉसिबल हो पा रहा है. ओके, सो जैसे ही हम लोगों ने 180 डिग्री रोटेशन लिया, जैसे ही हमारा पी क्यू अंदर गया, आर एस बाहर की तरफ आया, तो आर एस बाहर पी क्यू अंदर, एंड आफ्टर 180 डिग्री रोटेशन पी क्यू यहाँ पे और आर एस यहाँ पे, तो पी क्यू यहाँ पे आ गया, तो यहाँ पे एस वन और यहाँ पे एस टू, बट ब्रशेस की पोजिशन चेंज नहीं होगी, क्योंकि ब्रश पहले बी वन पे स्लाइड होते होते, जो बी वन ब्रश है एस वन पे स्लाइड होते होते गया, और बी टू एस टू पे स्लाइड हो गया. अब एस वन घूम के उधर चला गया एस टू, अब बी वन किस पे स्लाइड होगा, एस टू पे होगा. तो आफ्टर 180 डिग्री फिर बैटरी से करंट पॉजिटिव, पॉजिटिव से बी वन, बी वन से अब कहां जाएगा, एस टू जाएगा, क्योंकि अब एस टू कनेक्टेड है, एस टू से एस, एस से आर, आर से क्यू, क्यू से पी, एस वन बी और वापस. Got it? तो इस तरीके से after 180 degree अब ये rotate करेगा. अब इस पे फिर से लगाइए, अब RS यहाँ पे, तो magnetic field RS में current कहाँ जा रहा है, ऊपर. पहले RS में current नीचे आ रहा था, but 180 के बाद RS में current ऊपर जा रहा है, क्योंकि RS इस तरफ आ गया, तो force कहाँ लगा RS पे, inward. और ऐसे ही अगर हम PQ पे लगाएं तो outward. तो यानी हमारी शुरुआत कुछ इस तरीके से हुई, पहले PQ अंदर गया, RS बाहर आया, और 180 डिग्री के बाद अब कौन अंदर जाएगा, who is going to experience the force in inward, RS, और कौन बाहर आएगा, PQ,
और जब ये होगा तो वापिस से बुक का फ्रंट पेज आ गया, और जब बुक का फ्रंट साइड आ गया तो कितना डिग्री रोटेशन हो गया, वन कंप्लीट साइकिल, और ये साइकिल लगातार चलती रहेगी कंटिन्यूस, बट बैटरी में मूवमेंट नहीं होगा। सो आफ्टर 180 डिग्री नाउ ड्यू टू करंट इफेक्ट, ड्यू टू करंट इफेक्ट आर एस मूव इनवर्ड एंड पी क्यू मूव आउटवर्ड। तो इस बार आर एस मूव अंदर की तरफ करेगा, पी क्यू बाहर की तरफ, दस वन कंप्लीट साइकिल इज डन एंड इलेक्ट्रिकल एनर्जी इज कन्वर्टेड इनटू मैकेनिकल एनर्जी। आप लोगों ने इस तरीके से इलेक्ट्रिकल एनर्जी को किस में कन्वर्ट कर दिया, मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर दिया, और ये साइकिल चलता रहेगा। नेक्स्ट टाइम क्या होगा, पी क्यू वापिस से यहां, आर एस यहां, तो एस वन यहां, एस टू यहां, बट ब्रश चेंज नहीं होगी। ओके, एंड अब आपके इस सवाल का आंसर दूंगा दैट ग्रेफाइट ही क्यों यूज किया, तो ये क्वेश्चन आपको इन टेक्स्ट में मिलेगा और इस क्वेश्चन का आंसर खुद बनाएंगे। व्हाट इज द क्वेश्चन, Why the graphite or why the carbon brushes are made up of graphite? तो दो रीजन है। रीजन नंबर वन, कंडक्टिविटी अच्छा है, बट यहाँ पे सवाल उठ सकता है सर कंडक्टिविटी तो और भी मटीरियल्स का अच्छा है, कॉपर हुआ, आयरन हुआ, तो उन्हें क्यों यूज नहीं किया। तो जो सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज जो सेकेंड है वो मैं यहाँ पे मैंशन कर देता हूँ, दैट इज लेस वियर एंड टीयर। इसका वियर और टीयर बहुत कम है। वियर और टीयर का मतलब घसना और उखड़ना। ओके, मींस जब भी आप किसी भी बॉडी को लेते हैं, लेट्स सपोज आई हैव दिस बॉडी, और अगर मैं इसे स्लाइड करता रहूं यहां पे, ये इसके साथ स्लाइड होती रहे, तो आप देखेंगे कि आफ्टर सम टाइम इसके पार्टिकल्स रिमूव होने शुरू हो जाते हैं, जिसे हम घिसना बुलाते हैं, और फिर वो पार्टिकल घिसने के साथ साथ फिर उसके बाद उससे ब्रेक भी हो जाते हैं, जिसे हम उखड़ना बुलाते हैं। सो बॉडी की इस प्रॉपर्टी को हम क्या बुलाते हैं, वियर एंड टीयर, और मेटल्स में वियर और टीयर बहुत अच्छा होता है, मतलब जल्दी। आप जैसे आयरन है, आयरन को अगर आप थोड़ी देर तक शार्प या रफ सरफेस पे घिसते रहोगे तो वो शार्प हो जाता है, क्यों, क्योंकि उसके मेटल सरफेस रिमूव हो जाते हैं। बट ग्रेफाइट में वो वियर और टीयर प्रॉपर्टी सबसे कम है, ये हम भी जानते हैं। पेंसिल, जो हमारे पेंसिल में ग्रेफाइट यूज होता है, तो वंस ओके, वो अलग बात है कि आपने पेंसिल को इतना शार्प रखा कि जैसे ही प्रेशर करा तो वो टूट गया, वो अलग चीज कर दिए, बट अगर आपकी पेंसिल या आपका ग्रेफाइट का थिकनेस है कि वो प्रेशर को हैंडल कर सकता है, तो आप उसे आराम से लिख सकते हैं। और यू हैव सीन दैट इन द मोस्ट ऑफ द एडवर्टीजमेंट, अभी नहीं आता बट पहले आता था कि जब नटराज और बाकी अदर पेंसिल की एडवर्टीजमेंट आती थी, हाउ दे एडवर्टाइज, दे से दैट कि बाय दिस पेंसिल हम लोग इतना किलोमीटर का लाइन खींच सकते हैं, दिस से दैट, और वो होता है कि आप एक पेंसिल से अगर सीधी लाइन खींचना शुरू करो उसके पूरे ग्रेफाइट को यूज करते हुए, तो उससे आप 20 से 30 किलोमीटर तक की लाइन खींच सकते हो, एक पेंसिल से 30 किलोमीटर लंबा लाइन खींच सकते हो आप लोग, क्यों, क्योंकि उसे जब आप चलाते जाओगे तो उसका जो घिसने का प्रॉपर्टी है, जो घिसेगा फिर थोड़ा सा कम होगा, टूटना नहीं है घिसना है, तो जब वो घिसने का प्रॉपर्टी है वो ग्रेफाइट का बहुत कम होता है, इसलिए वो लॉन्ग लाइफ चल पाती है। दैट इज द पार्ट जो हमें ग्रेफाइट को यहाँ पे यूज करने, क्योंकि हमारे मोटर को बार बार रोटेट करना है भाई, और अगर हम जनरल मोटर की बात करें तो मोटर 500 RPM, 1000 RPM, 5000 RPM, यानी एक मिनट में 1000 चक्कर, एक मिनट में 1000 times, तो एक मिनट में 1000 times आप यहाँ पे रोटेट कर रहे हो यार, तो ये तो बहुत ज्यादा घिसना हो गया। ऐसे तो आप मोटर को अगर आप एक घंटे तक चलाते हो, यानी 60 minutes, यानी सिक्स, अगर आपका 1000 RPM है, मीन 1000 rotation इन 1 minute, तो 60 minute में आपके कितने हो गए वो आप चेकआउट कर सकते हो, 60,000, तो इसमें तो घिस जाएगा फिर तो मोटर यार। तो इसलिए हम लोगों ने क्या यूज किया यहाँ पे, ग्रेफाइट, क्योंकि उसकी वियर और टीयर प्रॉपर्टी सबसे कम है। एंड दिस इज द होल अबाउट द इलेक्ट्रिक मोटर, ये सब इलेक्ट्रिक मोटर के बारे में जो मैंने आपके सामने रखा। ओके, लास्ट थिंग लेफ्ट यूजेस, वो मैं आपके पास छोड़ता हूं। तो आखिरी काम क्या है हमारा, यूजेस
वो आप मेंशन कर लीजिए। तो सोचिए कहाँ पे इलेक्ट्रिक मोटर यूज होता है, कहाँ आप अपनी डेली लाइफ में यूज करते हो, कहाँ आप देखते हो, किस जगह पे यूज करते हो, दैट इज योर चॉइस, वो आप खुद कर सकते हो। ओके, सो दिस इज होल अबाउट द इलेक्ट्रिक मोटर, अ लार्ज क्वेश्चन, एंड दिस इज द होल अबाउट दिस लेक्चर। तो ये इस लेक्चर का कंप्लीट वर्जन है जो आप लोगों ने यहाँ पे देखा। Okay, after this I will try, जैसे मुझे time मिलता है, I will make a small video 5 to 10 minutes on showing the parts of the electric motor. तो पहले आप ये complete कर लीजिए theoretically, फिर हम लोग उसे practically check out करते हैं। Okay, so you will see the demonstration of or the parts of the electric motor in the next video, means वो आपको बहुत जल्दी मिल जाएगा। Okay, so please complete it. एक 5 number का question है, पूरा practice करना है, हर चीज mention करनी है, do with that. Okay, thank you very much.